ये वाला वर्टिब्रा पे पेन है, ठीक है। ये ऐसे रोटेटेड है, तो इसको ऐसे घुमाना है हमने। कैसे करेंगे? लंबा सांस छोड़िए, वेरी गुड। मेरे को बॉडी में कई जगह से एनर्जी निकल रही है, थोड़ा लाइट फील हो रहा है हर जगह। हाय मयंक जी, हमारे पास में मयंक जी आए हुए हैं। इनको कुछ इशू है अपने रिलेटेड। आप मयंक जी खुद ही बताएं। मैंने ऑलरेडी असेसमेंट कर लिया है इनका। उसके बाद में आप खुद ही बताएंगे इनको क्या क्या प्रॉब्लम फेस हो रही है और क्या है, बताइए। श्योर। सो डॉक्टर साहब, मैंने करीब 1 वीक पहले जिम ज्वाइन किया था। उसके पहले मेरे को ऐसा कुछ भी पता नहीं चलता था मेरे शोल्डर्स में। जब मैंने जिम ज्वाइन किया, जिम जाके वेट लिफ्टिंग स्टार्ट करी, मैंने शोल्डर्स की एक्सरसाइज करना स्टार्ट किया, तो मेरे को फील हुआ कि मैं लेफ्ट साइड से थोड़ा इजीली लिफ्ट कर पा रहा हूँ, राइट साइड से लिफ्ट करने में थोड़ा दिक्कत हो रही थी। मैंने मिरर में खड़े होकर अपने आप को देखा लिफ्ट करते हुए, तो मैंने देखा मेरा लेफ्ट शोल्डर थोड़ा सा ऊपर रहता था, राइट शोल्डर थोड़ा नीचे रहता था। नॉर्मल चलते फिरते देखूंगा तो पता नहीं चलेगा, बट ध्यान से देखूं तो पता चलता था कि शायद करीब करीब 1 सेंटीमीटर मेरा राइट शोल्डर हमेशा नीचे रहता था। और मैंने फील भी किया, जब मैं हैवी वेट उठाता था तो ये इजीली जाता था ऊपर, इसको जाने में थोड़ा सा दिक्कत होती थी। जबकि राइट आपका डोमिनेटिंग हैंड है। जबकि राइट मेरा डोमिनेटिंग हैंड है, मैं राइट हैंडेड हूँ। और ये चीज़ नॉर्मल लाइफ में, डेली लाइफ में पता नहीं चलती थी। लाइट वेट कर रहा हूँ तो भी पता नहीं रहता था, लेकिन जब तक मैं जैसे 4-5 सेट्स कर लिए मैंने जिम में, या हैवी वेट 4-5 बार ही लिफ्ट कर रहा हूँ, 4 सेट हो चुके हैं, तब धीरे धीरे प्रोमिनेंट हो जाता था, ज़्यादा पता चलता था। और अदरवाइज मेरे को कोई पेन नहीं होता था। ऐसा भी नहीं है कि उठा रहा हूँ तो इधर पेन नहीं है, राइट साइड में पेन हो रहा है, ऐसा भी कोई दिक्कत नहीं थी। बस खाली विजिबली ये नीचे रहता था। मतलब कहने का सिंपल है, स्ट्रक्चर आपका जो स्ट्रक्चरल चेंजेस है, आपको लगता है कि लेफ्ट साइड डाउन है, आप राइट साइड आप है। राइट, आई मीन राइट साइड डाउन है, हाँ, लेफ्ट लेफ्ट साइड साइड आपका। ठीक है, एक बार मैंने ऑलरेडी असेसमेंट कर लिया है। एक बार आप लेट जाइए, हम ट्रीटमेंट करते हैं, फिर आप मुझे बताना कैसा फील कर रहे हैं आप। लेट जाइए। जैसा कि मैं देख रहा हूँ, आपका राइट पेल्विस ऊपर की तरफ लिफ्टेड है और लेफ्ट पेल्विस नीचे की तरफ डाउन है। ठीक है, तो अगर ये ऊपर की तरफ लिफ्टेड हो जाए, नीचे की तरफ डाउन हो जाए और ये ऊपर की तरफ लिफ्ट हो जाए, तो आपका ऊपर से पोस्चर भी इम्प्रूव हो जाएगा। राइट, पहले मैं इसको करेक्शन करूँगा, उसके बाद मैं थोड़े से स्पाइन पे करेक्शन करूँगा, क्योंकि मैंने एग्जामिन करके, जब मैंने बताया था लास्ट टाइम आपको कि दिस वर्टिब्रा, यहाँ पे पेन होता है ना आपको हल्का हल्का, ये वर्टिब्रा में भी यहाँ पे पेन है, तो ये भी वर्टिब्रा थोड़ा रोटेटेड है, इसकी वजह से ये ऐसे रोटेट हुआ और इसकी वजह से ये इधर की तरफ रोटेट हो गया। ठीक है, तो मैं इसका करेक्शन करता हूँ। हाँ, नीचे रखिए, रिलैक्स, लंबा सांस छोड़ दीजिए। एक बार करेंगे L5, L4, रिलैक्स, ब्रीथ इन, वेरी गुड। नाउ L4 डाउन, वेरी गुड। 1 मिनट और रुकिए। ये वाला वर्टिब्रा पे पेन है, ठीक है। ये ऐसे रोटेटेड है, तो इसको ऐसे घुमाना है हमने। कैसे करेंगे? लंबा सांस छोड़िए, वेरी गुड। इसके ऊपर वाला भी रोटेट करेंगे, वेरी गुड। 1 मोर, सुपर। हाथ छोड़ दो, आप बिल्कुल लूज छोड़ दो। ब्रीद इन, आउट, ब्रीद इन, आउट, ब्रीद इन, आउट। लंबा सांस, सुपर। रिलैक्स, नेक को डाउन करो, पूरा फोरहेड डाउन करो। नाउ L5S1, लंबा सांस छोड़ दीजिए, रिलैक्स। बिल्कुल रिलैक्स, रिलैक्स, रोटेशन, रिलैक्स, लंबा सांस,
ब्रीथ इन, आउट। ब्रीथ इन, यहाँ से पकड़ लो, छोड़ो, अच्छा। लंबा सांस छोड़ो, लंबा सांस छोड़ो, गर्दन नीचे झुका लो और मेरे ऊपर पूरा लेवल कर दो, रिलैक्स, रिलैक्स, ब्रीथ इन, आउट, ब्रीथ इन। अभी आपका शोल्डर जो काफ़ी ऊपर लग रहा है और इक्वल लग रहा है दोनों तरफ से। आपको भी, आप बताइए, आपने अभी चेक किया, अपने आप को एग्जामिन किया था, तो आपको कैसा डिफरेंस लगा, क्या लगा चेंज? डेफिनेटली मुझे फर्स्ट ऑफ ऑल अभी तक फील नहीं होता था कि राइट साइड में हल्का सा मेरे को लोड आ रहा है। अब मुझे जब अलाइनमेंट थोड़ा बेटर हुआ है तो मुझे फील हो रहा है कि नाउ मोर इंक्लाइन, मैं ज़्यादा स्ट्रेट हूँ और थोड़ा सा मूवमेंट में इजीनेस लग रहा है। पहले पता भी नहीं चलता था कि मेरे को प्रॉब्लम है। अब वैसे आपने कई जगह से जो भी प्रोसीजर किया उसके बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे को बॉडी में कई जगह से एनर्जी निकल रही है, थोड़ा लाइट फील हो रहा है हर जगह से, जॉइंट्स और वगैरह जैसे। और शोल्डर लेवल पे जो आपको लगता था ये ऊपर नीचे लगते थे, इसमें भी डिफरेंस फील हो रहा है? हाँ एग्जैक्टली, मुझे अपने अलाइनमेंट में पहले राइट साइड में हल्का सा मेरे को लोड आता था यहाँ कमर पे, वो अब गायब सा लग रहा है। हाँ, मैं आपको बताता हूँ, देखो उल्टा खड़े हुए मैं आपको सिखाता हूँ। पहले जो आपका ये था, ये वाला हिस्सा बिल्कुल ऐसे चिपका रहता था। अभी आप रिलैक्स खड़े होते हो तो दोनों तरफ का ये गैप बराबर नजर आ रहा है, ठीक है? पहले एकदम ये वाला हिस्सा, क्योंकि ये शोल्डर नीचे ड्रॉप था, तो ये ऐसे था। अभी लेकिन आराम से नॉर्मल रिलैक्स खड़े हो रहे हैं, वो समझ में आ रहा है। तो ये डिफरेंस है। इवन तो फ्रंट साइड से भी मैं चेक कर रहा हूँ तो काफ़ी डिफरेंस नजर आ रहा है। तो डेफिनेटली इम्प्रूव हुआ है, पर हमें इसके लिए फर्दर ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा, इससे ग्रेजुअली और इम्प्रूव हो जाएगा।